कितना प्यारा बच्चा है, पराठा और आलू की सब्जी खा रहा है गाइस। बनता हूँ। अच्छा हाँ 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 हाँ। तुलसी, अदरक, अश्वगंधा वाली रेड लेबल नेचुरल केयर रोज पिया करो, कम बीमार पड़ोगे। खांसी तो आपने देख ही ली होगी सुबह इसकी, इसीलिए आज पूरा गाड़ी भर के हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं। गोवा में बहुत ही मजे कर लिए, मजे तो किए ही नहीं इस बार है ना।